पानी का पानी आ गया तो चक्कर बन जाएगा। तो टंकी ऊपर ठीक करो, अपना काम करो। फोटो ले ये मेंशन में कमर्शियल बिल्डिंग बनाई है बंदे वो आ रहा हो। मामू हमने अपने काम नहीं करवाने। केड़ा काम साहब ओए कौन सा मोहल्ला है और कितना नुकसान यहाँ पर हुआ है? मैं कॉर्पोरेटर वार्ड नंबर 15, ये मोहल्ला प्रतापगढ़ राधा कृष्ण वाली गली है और इधर काफ़ी नुकसान हुआ है। लोगों की स्कूटियाँ भी डैमेज हुई है, मोटरसाइकिल भी, और एक लेडीज़ छत भी गिरी है और उसको लगी भी है और काफ़ी लगी है। वो रात को 3 बजे तक हॉस्पिटल रहे थे और मैं सुबह से इधर ही रुकी हुई हूँ, लेकिन अभी तक जेएमसी से कोई नहीं आया है और अभी तक कोई देखने भी नहीं आया है। फ़ोन भी किया लेकिन अभी तक कोई देखने नहीं आया। और जिन लोगों का नुकसान हुआ है उसको मतलब उनको मुआवजा मिलना चाहिए। मैं तो यही कहती हूँ कि उनको मुआवजा मिलना चाहिए। ये शुक्र है कि रात का टाइम था, इतना जानी नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन जो भी हुआ है जिनका भी नुकसान हुआ है उनको मुआवजा मिलना चाहिए।